रायपुर से बड़ी खबर। मध्य प्रदेश में कफ सिरप से बच्चों की मौत के बाद छत्तीसगढ़ में बच्चों के लिए खांसी की सिरप देना प्रतिबंधित कर दिया गया है। 2 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को खांसी की सिरप देना बैन रहेगा। छत्तीसगढ़ के सभी जिलों के लिए निर्देश जारी हुए। तो इस वक्त की बड़ी खबर छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर से। मध्य प्रदेश में कफ सिरप के चलते अब तक 16 बच्चों की जान जा चुकी है। 16 बच्चों की मौत के बाद देखिए अब छत्तीसगढ़ ने भी बड़ा सबक लिया। छत्तीसगढ़ के सभी जिलों में एक एडवाइजरी है, एक निर्देश जारी हुआ है कि 2 साल से छोटे उम्र के जो बच्चे हैं उनको खांसी की सिरप ना दी जाए। खांसी की किसी भी तरह की सिरप देना प्रतिबंधित रहेगा। ये बड़ी खबर इस वक्त की है। तो छत्तीसगढ़ के सभी जिलों के लिए ये निर्देश आ चुका है। और मध्य प्रदेश में जिस तरह से कफ सिरप ने तांडव मचाया है, जहरीली सिरप के चलते बच्चों ने जान गंवा दिया, उसके बाद छत्तीसगढ़ सरकार और छत्तीसगढ़ का स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से अलर्ट मोड पर आ चुका है। विशेष संवाददाता गौरव शर्मा ज्यादा जानकारी देंगे इस खबर पर, वो हमारे साथ जुड़ गए हैं रायपुर से। गौरव, बताइएगा कि निर्देश में क्या कहा गया है, सभी जिलों के लिए क्या एडवाइजरी है। 2 साल से छोटे जो उम्र बच्चे हैं उनको खांसी की सिरप नहीं देनी होगी। हर तरह की सिरप बैन हो गई है या फिर स्पेशल कोल्ड ड्रिंक को ही बैन किया गया है? देखिए, बीते 1 महीने में छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान में जिस तरह से हादसे हुए, जिस तरह से घटनाएं सामने, उसको देखते हुए छत्तीसगढ़ में भी सरकार ने अलर्ट जारी किया है। 2 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को खांसी की सिरप देना पूर्णतः प्रतिबंधित कर दिया। इसमें कोई एक सिरप का उल्लेख नहीं, आदेश में सभी कफ सिरप को देना पूर्णतः उल्लेख इसमें प्रतिबंधित किया गया। और जो औषधि निर्माण की इकाइयां हैं, साथ ही साथ मेडिकल स्टोर्स है, वहां पर स्पेशल निगरानी के, विशेष निगरानी के निर्देश दिए गए हैं, खासतौर पर इसलिए कि कहीं वहां से कोई भी कफ सिरप की आपूर्ति न हो और 2 वर्ष की कम उम्र के जो बच्चे हैं उनको इसकी नुकसान की स्थिति न बने, इसको लेकर निर्देश दिए गए। सभी जो जिले में सीएमएचओ है उनको निर्देश दिए गए और इसके लिए स्पष्ट कर दिया गया कि किसी भी प्रकार की सर्दी खांसी की सिरप या सर्दी जुकाम की दवाएं नहीं दी जानी चाहिए। सिरप के साथ साथ जो दवाएं हैं उन पर भी प्रतिबंध लगाया गया और ये निर्देश दिए गए कि 5 वर्ष से कम उम्र के आयु के बच्चों के लिए अनुशंसित नहीं है, ऐसी दवाओं का प्रयोग नहीं किया जाए। और एडवाइजरी जारी करते हुए विभाग ने सभी जिलों के सीएमएचओ को एक निर्देश दिए कि मेडिकल स्टोर्स की निगरानी की जाए, निर्माण जो इकाइयां है वहां पर भी निगरानी की जाए और कोई भी ऐसी दवाएं जो खांसी की है, सर्दी की है, जुकाम की है, वो 2 वर्ष से कम उम्र के बच्चों तक नहीं पहुंचे, ये सुनिश्चित करने के निर्देश दिए गए। तो कुल मिलाकर जिस तरह से मध्य प्रदेश और राजस्थान में स्थितियां बनी, बच्चों की मौत हुई, उसके बाद अब छत्तीसगढ़ ने भी इसे लेकर अलर्ट जारी कर दिया है। सभी जिलों में सीएमएचओ को निर्देश दे दिए गए। लेकिन गौरव, देखिए घरेलू उपाय जो है उस पर तो जोर दिया जा रहा है छोटे बच्चों के लिए, लेकिन जो बच्चे गंभीर बीमार हो जाते हैं, जो 2 साल से कम के हैं लेकिन खांसी सर्दी जुकाम से पीड़ित होते हैं, अगर उनको सिरप नहीं मिलती है, खांसी की कोई दवा नहीं दी जाती है, तो क्या आगे उनकी तबियत ज्यादा बिगड़ने के चांसेस नहीं बनते हैं? और दूसरा बड़ा सवाल यह है कि क्या इन सिरप्स की जांच होगी या ये हमेशा के लिए प्रतिबंधित हो जाएंगी? देखिए, फिलहाल तो ये जो निर्देश है वो हाल फिलहाल में जिस तरह की परिस्थितियां बनी उसको देखते हुए जारी किए गए। सभी सीएमएचओ को ये निर्देश दिए गए कि इस तरह की दवाओं को रोका जाए और 2 वर्ष के बच्चों तक न पहुंचे दवाएं, उनको उपयोग में न आए। लेकिन कहीं ना कहीं जो घरेलू उपचार होते हैं उससे खांसी की जो तकलीफ है उसको इलाज करने के निर्देश जो है वो दिए गए। तो इस तरह से ये देखा जा सकता है कि आने वाले समय में भले जब जांच हो जाएगी और स्थितियां स्पष्ट हो जाएगी तब भले इसके प्रतिबंध को हटा दिया जाएगा। लेकिन फिलहाल तो जो सभी दवाएं हैं, खांसी की सिरप, कफ सिरप की जो दवाएं हैं, उसको प्रतिबंध लगा दिया गया है। ठीक है, प्राथमिक तौर पर जो सरकार को सही लग रहा है सरकार ने वो काम किया। गौरव बने रहेगा हमारे साथ, कुछ और खबरें हैं जिन पर आपसे जानकारी हम आगे लेंगे। तो देखिए, छत्तीसगढ़ के लिए सभी जिलों के लिए निर्देश जारी हो गया है। मध्य प्रदेश में कफ सिरप कांड के बाद जिस तरह से बच्चों की मौत हुई, छत्तीसगढ़ में किसी भी तरह की सर्दी खांसी की दवा 2 साल से छोटे बच्चों को अब नहीं दी जाएगी। ना डॉक्टर प्रिस्क्राइब करेंगे और ना ही मेडिकल स्टोर से छोटे बच्चों के लिए ये दवाएं आप खरीद सकते हैं। पूरी तरह से खांसी की दवा इस वक्त प्रतिबंधित होगी 2 साल से छोटे उम्र के बच्चों के लिए।